यदि नाक में छींकें आ रही है, नोज़ रेड हो गई है और जुकाम नज़ला जैसा हो गया है और बार बार छींकें आती हैं, एलर्जी कंडीशन होती है, तो इसके लिए नेज़ल स्प्रे बहुत अच्छी दवाई है, जो कि स्प्रे को आप सुबह दोपहर शाम 3 टाइम नोज़ में डालें, 3 दिन तक डालें, जिससे कि आपकी जो एलर्जी की प्रॉब्लम है वो काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। नेज़ल स्प्रे होम्योपैथिक दवाई है, जो कि इसके कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट है और ना कोई नुकसान पहुँचाती है। ये होम्योपैथिक दवाई बहुत अच्छा वर्क करती है, स्प्रे बहुत अच्छा वर्क करती है एलर्जी में। यदि इन्फॉर्मेशन